my namaskars to all the eminent academics who are present in this audience of Academics for Nation. Dr. Badri Narayan ji ne apne kitab ke विषय के संदर्भ में कई चीजें आपके सामने रखी है. सेवरल पीपल हैव अटेम्प्टेड टू राइट अबाउट आरएसएस एज बदनारायण जी हिमसेल्फ मेंशन्ड इन हिज इनिशियल कमेंट्स एंड आल्सो ही मेंशन्ड अबाउट इट इन हिज बुक आल्सो दैट देयर वर सेवरल पीपल हु हैव ऑथर्ड बुक्स ऑन आरएसएस हिंदुत्व हिंदू नेशनलिज्म एटसेट्रा एटसेट्रा. He specifically referred to two people, Walter Anderson and D.R. Goyal. Many others are also there who continue to write about RSS in the form of articles, in the form of journal presentations, and in the form of books also. But one thing that stands out in Badri Narayan ji's book is that he has done this book by trying to understand the organization from the first hand accounts. Normally kya hota hai, sangh ke upar ya hindutv ke upar 400 page ka kitab bhi likha jata hai bina kisi sangh ke ya sanghatan se jude hue adhikrut vyakti ke vicharon ko sunte hue. JNU se lekar Paris tak aise bade vidwan phaile hue hai who have written volumes about RSS without ever talking to any single RSS person. But Badri Narayan ji ke case mein unhone aisa nahi kiya. In fact, one thing that I must mention here about this book was this honesty. He was honest in admitting that he had some interaction with RSS in his when he was young, but subsequently he was under the spell of a different kind of political ideology, and he returned to RSS with an open mind and purely as an academic with an open mind without any prejudices or biases he tried to approach the RSS. आपने उनका अभी वक्तव्य देते समय भी उनका जो admission आपने माना आपने सुना है. It is rare for authors to admit that what I have understood is only the tip of the iceberg. Koi nahi kahega. Log kahenge ki nahi, main to bahut adhyayan kiya, usi ka natija hai ye kitab. But Badri Narayan ji ka honesty jo hai, wo actual RSS ke bare mein sachai hai. RSS ko samajhna bahut kathin hai. Aur I always say this, that it is very difficult to understand RSS, but very easy to misunderstand. तो कई बार गलत धारणाएं अनेक कारणों से निर्माण करके फिर उसके आधार पर अपना लेखन करना, ये सब हम कई जगह देखते हैं. But with an honesty of purpose उस subject को approach करना, फिर उसपे जो भी निष्कर्ष आया है, अब कोई ये कह सकता है कि Badri Narayan ji बदल गए हैं. अब क्योंकि सरकार बदल गई है, वो अब बीजेपी आरएसएस की एक तारीफ या पॉजिटिवली लिखना शुरू कर दिए. आई डोंट सी एनी तारीफ इन दिस बुक, ऑनेस्टली स्पीकिंग. ही व्हाटएवर ऑब्जर्वेशंस ही हैज मेड इन दिस बुक वर ऑनेस्ट ऑब्जर्वेशंस. दे हैपन टू बी पॉजिटिव ऑब्जर्वेशंस बिकॉज़ आरएसएस इज अ वेरी पॉजिटिव ऑर्गेनाइजेशन. बट कोई ये भी कह सकता है आप संघ वाले बन गए हो. इस प्रकार ऑनेस्टली अप्रोच करने वालों की संख्या बहुत कम है. I know of another scholar. In fact, Badri Narayan ji unka bhi jikr kiya hai kitab mein, Professor Walter Anderson. He spent at least one decade studying RSS, meeting RSS people. He met Guruji Golwalkar, he met Balasaheb Devaras. Then he came out with that first book, The Brotherhood in Saffron, purely academic work. उसके बाद अभी दूसरा भी उनका एडिशन आया है जिसका भी जिक्र इस किताब में बद्री जी ने किया था. Badri Narayan ji tried to focus on the very outwardly manifest dimension of the RSS, which is seva and samrasta.
ये जो बाहर एकदम आरएसएस का दिखते हैं उनमें प्रमुख दिखने वाले चीजों में ये दो चीज भी है. बट एज यू राइटली सेड दैट इज नॉट द आरएसएस ऑल अबाउट. तो इसलिए आरएसएस के अनेक रूप है, उन रूपों के छाया भी है, शैडोज भी है. शैडो भी फॉलो करते हुए लिखने वाले रूप को भी समझने का प्रयास करने वाले अच्छे ही प्रयास करेंगे. बट आरएसएस इन सबके परे एक चीज है. जब रामायण में राम रावण का युद्ध आया था तो वाल्मीकि ने एक श्लोक लिखा कि राम रावण युद्ध का वर्णन कैसे करना है, हाउ टू एक्चुअली डिस्क्राइब इट. तो उनका कहना था कि गगनम गगनाकारम सागर सागरोपम राम रावण योर युद्धम रावण राम रावण योरिवा. मीनिंग व्हाट, हाउ डू यू डिस्क्राइब दि स्काई. इट इज दि स्काई, गगनम गगनाकारम. तो मैं ये कह रहा था कि एक यूनिक संगठन आरएसएस है. वास्तव में इसकी यूनिकनेस इतना ज्यादा है कि यह संगठन भी नहीं है. आरएसएस संगठन यानी एक ऑर्गेनाइजेशन के रूप में कभी आरएसएस को देखना है तो आपको या तो आरएसएस का किसी बैठक में बैठना पड़ेगा या आरएसएस के शिक्षा वर्ग में जाना पड़ेगा. वही आरएसएस का ऑर्गेनाइजेशनल रूप आपको दिखेगा. बाकी तो आरएसएस समाज का ही एक छोटा एक्टिविटी है. आरएसएस ने जानबूझकर यह रास्ता अपनाया है प्रारंभ से. तो आरएसएस एक एक पैराडाइम का है ना, इस शब्द का प्रयोग बद्री जी ने किया इसलिए मैं इस शब्द के आधार पर ही बोल रहा हूं. एक पैराडाइम है, एक पैराडाइम के रूप में इस समाज में एक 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 पैराडाइम को खड़ा करने के लिए चलने वाला एक प्रयास है. इट्स जस्ट एन एफर्ट, इट्स एन आइडिया. मैंने मेरे लेख में भी यह विषय का जिक्र किया. इट्स नॉट इवन एन आइडियोलॉजी. यू नो जो संघ के इसमें लोग है, संघ के शिक्षा वर्ग वगैरह में गए हैं, उनको एक उदाहरण जरूर सुनने को मिला होगा. नए लोगों को नया उदाहरण भी हो सकता है कि संघ में कहा जाता था कि एक बार गुरु जी से पूछा गया कि हाउ कैन वन अंडरस्टैंड आरएसएस आइडियोलॉजी, कैन यू रिकमेंड सम बुक्स. तो गुरु जी का रिप्लाई था, यस ऑफ कोर्स, द वेदास, the Puranas, the Mahabharat, the Ramayana, the Bhagavad Gita, these are all our literature. This is how you understand RSS. Meaning, Sangha ne apna koi vichardhara naam ka cheez bhi nirman nahi kiya. Sangha ek vichar ko lekar chalne wala ek prayas hai. It's an idea which has certain paradigmatic transformation as its ultimate vision. Uske liye chalne wala ek sangathan hai. इसको समझना बहुत कठिन काम होता है. अभी तो फिर भी थोड़ा आसान हो गया, बद्री जी को और लोगों को आसान हुआ. 1980s 1990s के पहले इतना भी संभव नहीं होता था क्योंकि संघ वाज़ अ वेरी एनिग्मेटिक ऑर्गेनाइजेशन इन दोज़ डेज. संघ तो किसी से इंटरेक्ट करता ही नहीं था, संघ के पास कोई प्रचार साधन नहीं था, करना ही नहीं चाहता था. तो उन दिनों में संघ को समझने के लिए लोगों को बहुत मुश्किल होता था. इट यूज्ड टू बी सीन एज अ वेरी सीक्रेटिव ऑर्गेनाइजेशन. इमरजेंसी के समय में मजाक चलता था कि संघ एक सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन है, ये धारणा थी. तो स्पाइस को भेजा गया, जासूसों को भेजा गया, पता करो क्या होता है. तो कोई जासूस गया एक शाखा के बाहर, इमरजेंसी के पहले की बात मैं कह रहा हूँ. संघ जब संघ के बारे में जो धारणा होती थी ना, सीक्रेट ऑर्गेनाइजेशन, तो शाखा में बाहर खड़ा रहा तो एक घंटे भर देखा तो वहां तो कोई सीक्रेट था ही नहीं. या तो नारे दे रहे थे, स्लोगन दे रहे थे, भारत माता की जय, ये वो मिलकर खेल रहे थे, योगा कर रहे, सब कर रहे थे. फिर बाद में मंडल में बैठे, फिर किसी ने भाषण दिया, वो भाषण भी कोई सीक्रेटली नहीं दिया, जोर जोर से बोला, गीत भी सब खुलकर कह रहे थे. तो अंत में जब प्रार्थना के लिए सब लोग खड़े हुए
एक ऐसा चीज उस व्यक्ति के उस जासूस के ध्यान में आया कि एक ऐसा एक ऑर्डर दिया गया, उसके बाद वो लाइन का आखिरी व्यक्ति चुपचाप गया, जाके लाइन के पहले व्यक्ति के कान में कुछ कहा। उसके बाद इस तरफ से एक व्यक्ति निकला, उन सभी के कान से एक शब्द को लेकर सामने वालों के पास गया। वो सामने वाला जो मुख्य शिक्षक है वो सीक्रेट मैसेज लिया, वो लेकर भाग कर गया, भाग कर जाके उस शाखा का जो कार्यवाह है उनको बताया, उसके बाद प्रार्थना करके चले गए। तो जासूस को लगा कि ये हाँ है सीक्रेट आरएसएस का, कोई सीक्रेट मैसेज हैज बीन ट्रांसमिटेड थ्रू दिस प्रोसेस। तो शाखा होने के बाद उसने रोका, तो मुख्य शिक्षक को पूछा, व्हाट वाज दैट सीक्रेट मैसेज दैट यू हैड कन्वेड टू योर कार्यवाह, आपने भाग कर गया, इतना इमरजेंसी क्या था? उसने कहा कि ऐसा है, आज शाखा में तरुण भारत है, बाल 10 थे, शिशु 3 थे, 2 अतिथि थे, ये था सीक्रेट हमारा। संघ का इस प्रकार का एक एनिग्मा रहता था। 80s 90s के बाद संघ का एनिग्मा थोड़ा कम हुआ है, कुछ उसमें संघ का भी प्रयास रहा, संघ ने खुद भी अपने आप को ओपन किया, पर साथ साथ कुछ ऐसे ऐतिहासिक परिणाम भी हुए जिसके चलते संघ के बारे में समाज का ध्यान भी बढ़ा है, संघ को समझने का, मिलने का, जुलने का प्रयास भी संघ में बढ़ा है। जब वाजपेयी जी की सरकार बन गई थी तब संघ के सामने एक संकट आया, संघ इतना एनिग्मा छोड़कर बाहर आ गया, समाज के सामने आ गया कि सब लोग संघ के बारे में बहुत व्यापक धारणाएं बनाने लगे। यहां तक कि आज वाजपेयी जी ब्रेकफास्ट में क्या खाएंगे वो भी नागपुर तय करता है, इतना दूर तक उन दिनों में सोचना शुरू हो गया समाज में। सब सोचते थे कि जो सरकार बनी है वाजपेयी जी की वो संघ ही चलाएगा। उस समय संघ को यह जरूर लगा कि शायद हमको थोड़ा समाज के जो इस समय के क्यूरियोसिटी है उसको दूर करने के लिए कुछ प्रयास करना चाहिए। तो उस समय एक व्यवस्था बनी स्पोक्स पर्सन की, 2001-2 में वो व्यवस्था बनी। स्पोक्स पर्सन का काम था कि संघ के बारे में कोई किसी को सच में शंकाएं है, कोई गलत फहमियां बन रही हो तो उसको दूर करना, इतना ही था उसका पर्पस, क्योंकि संघ को तो स्पोक्स पर्सन के थ्रू समझाना संभव ही नहीं है। बट किसी को कोई गलत फहमी हो जाता है, किसी को कोई क्लैरिफिकेशन चाहिए, उतना समझाना था। 4 साल के अनुभव के बाद संघ में यह निर्णय में आया है कि यह स्पोक्स पर्सन रखना ज्यादा खतरनाक है, क्योंकि संघ को फिर स्पोक्स पर्सन के थ्रू समझने का प्रयास लोग करेंगे, जो स्पोक्स पर्सन कहेगा वो संघ है ऐसी भी धारणा बनेगी, क्योंकि संघ वो है नहीं। तो फिर 2006 में संघ ने तय किया कि स्पोक्स पर्सन को भी हम नहीं रखेंगे। इस पर चर्चा हुई, बहुत लंबी चौड़ी चर्चा हुई, तो कुछ पत्रकारों ने लिखा कि अब रामाधो जी को स्पोक्स पर्सन से हटा दिया, क्यों हटाया, अडवाणी जी के पाकिस्तान यात्रा पर इन्होंने तीखी टिप्पणियां की इसलिए मुझे हटा दिया। तो क्यों वो पद हटाना पड़ा, इससे आप समझ सकते हैं कि उस पद को भी ऐसे समझने लगे है कि संघ इस प्रकार का उस पद के बारे में धारणा रखता है। पर संघ ने यह तय किया कि नहीं, स्पोक्स पर्सन रखने की जरूरत नहीं, क्योंकि संघ को अपने आप जो लोग समझना चाहेंगे समझेंगे। पर ये बात जरूर सच है कि 1890s और 90s के बाद संघ में जो खुलापन आया है वह कई लोगों को संघ के गतिविधियों के अंदर झांकने का अवसर दिया, एक अच्छी बात हुई है। मैं बद्री जी का किताब भी देख रहा था, उसमें ज्यादातर जो उनका अनुभव या उनका जिक्र है वो 80s के बाद का है। 80s के पहले का आपको संघ को समझना है तो एक ही सोर्स है, क्या है, परम पूजनीय गुरु जी के भाषण, और परम पूजनीय गुरु जी के भाषण 95% हिंदू धर्म संस्कृति हिंदू समाज हिंदू राष्ट्र पर होते थे, संघ पर तो होते ही नहीं थे। क्योंकि मैंने जो कहा है संघ कोई एक विचारधारा आइडियोलॉजी को लेकर चलने वाला एक संगठन नहीं खड़ा करना चाहता था, संघ ही समाज का एक पैराडिग्मेटिक चेंज के लिए एक प्रयास करने वाला, एक विचार रखकर चलने वाले लोगों का एक प्रयास रहा, एक एक मूवमेंट रहा है। आज भी वह केवल वो मूवमेंट है, याद रखना, इट विल नेवर बिकम एन ऑर्गेनाइजेशन।
The day it becomes an organization, it will be confined to its building. संघ में हर एक लेवल पर चर्चा करके कुछ कदम उठाए गए। उदाहरण के लिए जिसका जिक्र बद्रीनारायण जी के किताब में विस्तृत है, जरूर पढ़ना चाहिए कि ये जो सेवा का डायमेंशन है संघ में, दो प्रकार की सेवा का डायमेंशन बना। एक डायमेंशन बना ट्राइबल समाज के अंदर जाना है, वनवासियों के बीच में जाना है। तो वनवासियों के बीच में जाना है ये एक डायमेंशन, इसकी शुरुआत 1950s में हुई, जिसका जिक्र इस किताब में विस्तृत है। पर उस समय ये आइडिया आया एक बाला साहब देशपांडे नाम के कार्यकर्ता के दिमाग में आया। उन्होंने कहा कि साहब मैं जाके वनवासियों के बीच में काम करता हूं। उस समय के संघ के बुजुर्गों ने, गुरुजी वगैरह ने कहा ठीक है चलो करो। शुरू हुआ संघ में सेवा, जिसका इस किताब में विस्तृत व्याख्या ही व्याख्या और वर्णन है। सेवा भी ऐसे ही शुरू हुई कि डॉक्टर जी के जन्म शताब्दी का वर्ष आया तो उस समय कई लोगों को लगा कि अब हमको सेवा के कार्य शुरू करना है। तब तो संघ में बड़ी चर्चा चली कि क्या यह संघ कोई चैरिटेबल ऑर्गेनाइजेशन है क्या, संघ को अपने आप को सेवा संस्था का परिचय देना है क्या, आइडेंटिटी देना है क्या। बड़े बड़े संघ के वरिष्ठ जो पदाधिकारी थे उस समय के, उन्होंने विरोध किया, नहीं संघ का काम सेवा करना नहीं है उस समय। पर क्योंकि स्वयंसेवक चाहते थे, संघ के लोगों ने कहा कि नहीं ठीक है आप इस दिशा में भी काम करो। मैं क्यों ये बात कह रहा हूं कि केवल बद्री जी ने कहा इसलिए नहीं कह रहा हूं, आमतौर पर ये जो समाज के सामने जो इस समय आयाम संघ के है, डायमेंशन जो संघ के है, उन सारे डायमेंशन को संघ की एक स्ट्रेटजी है, ऐसे कई लोग मानते हैं। संघ को लेकर, संघ की स्ट्रेटजी को लेकर संघ के लोगों से ज्यादा बाहर के लोग जानते हैं। बट मैं आपको इतना जरूर कहता हूं, संघ स्ट्रेटजी को लेकर चलने वाला संगठन नहीं है। ये कोई स्ट्रेटजी बनाकर काम करो, ये संघ की पद्धति नहीं है। संघ संवेदना से काम करने वाला लोगों का संगठन है। संघ क्या है इसको थोड़ा ध्यान में रखने पर ये स्ट्रेटजी शब्द संघ को कैसे फिट नहीं होता ये हमारे ध्यान में आता है। संघ अगर स्ट्रेटजिक होता तो किसी चीज को हासिल करने के लिए इन द मॉडर्न टाइम्स बेस्ट रूट वुड बी द सोशियो पॉलिटिकल रूट। You want to achieve anything, you take the socio-political route, you will achieve it easily. Karl Marx ने जब कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो लिखा था 1850s में, उन्होंने कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो को एक सोशल आइडियोलॉजी के रूप में प्रतिपादित किया था। उनके लिए सोशियो पोलिटिकल एक इंटरमीडिएट स्टेज थी। आप वो कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो को केयरफुल अध्ययन करेंगे तो उनका कहना था कि अंततो गत्वा यू विल रीच ए स्टेज वेयर द स्टेट विल विदर अवे, राज्य नहीं रहेगा। ये जो प्रोलेटेरियन डिक्टेटरशिप नाम का चीज है वो एक इंटरमीडिएट स्टेज है, वहां तक आने के बाद अल्टीमेटली स्टेट विल विदर अवे। बट कोई दुनिया में किसी कम्युनिस्ट देश में स्टेट विदर अवे हुआ क्या? क्योंकि जैसे ही मार्क्सिज्म पॉलिटिकल सोशियो पॉलिटिकल रूट लिया, लेनिन जब अपना फर्स्ट कम्युनिस्ट गवर्नमेंट को रशिया में स्थापित किया तो तुरंत लेनिन ने डिक्लेयर किया कि वो जो विदरिंग अवे ऑफ स्टेट वगैरह है वो मार्क्स का आइडिया था, मेरा आइडिया नहीं है। मेरा तो यह कि भी कम्युनिस्ट सत्ता शाश्वत रहेगा। 100 साल पहले जो लेनिन ने कहा था, 100 साल बाद आज शी जिनपिंग भी वही कहेगा कि मैं जब तक हूं मैं ही रहूंगा, कोई विदरिंग अवे ऑफ स्टेट नहीं होगा। आरएसएस ने सोशियो पॉलिटिकल को केवल एक माइनर डायमेंशन माना है।
सोशियो कल्चरल पैराडाइम लेकर ही संघ चला है, तो थ्रू सोशियो पॉलिटिकल नहीं। इसलिए संघ का जो काम होता है इसके परिणाम से कोई कहीं राजनीतिक उसका कोई रिफ्लेक्शन आता है तो वो केवल इंसिडेंटल है, स्ट्रेटेजिक नहीं है। किसी को प्रधानमंत्री बनाना या कहीं सरकार स्थापित करना इस लक्ष्य से संघ कोई काम करता हो ऐसा कतई नहीं होता है। हम हमारा काम दूसरे लक्ष्य से कर रहे हैं। संघ ने जो काम करने का तय किया है वो दो दो बाउंड्स के बीच में करने का तय किया है। एक बाउंड रखा है कि भाई व्यक्ति को बनाना है, यानी संस्कार देना है, यू हैव टू बिल्ड अ मैन विद कैरेक्टर। सेकंड बाउंड रखा है सोशल यूनिटी है, समाज के विभिन्न स्तरों पर यूनिटी खड़ा करना। ये दो बाउंड्स के बीच में रहकर तुम कुछ भी करो। क्या करना है संघ ने कभी कोई निश्चित तय नहीं किया, कुछ भी कर सकते हो एज फार एज दिस टू बाउंड्स आर नॉट वायलेटेड। इसलिए संघ में एक कहा जाता है, संघ क्या है, संघ एक पावर हाउस है, एक कहा जाता है संघ में। पावर हाउस यानी क्या है, वी विल जस्ट क्रिएट गुड पीपल और उनको एक विजन देते हैं भाई समाज की यूनिटी के लिए काम करना है, बाकी तुम करो ना कैसे करना है। उस प्रकार का जो एक डायरेक्शन लेकर जो लाखों लोग स्वयंसेवक बनकर जो काम करते गए उसमें से डायमेंशंस विकसित होते गए। और संघ के बारे में एक धारणा होती है कि संघ एक एक चाल का अनुवर्तित्व पर चलने वाला संगठन है। क्यों? क्योंकि वो डॉक्टर मुंजे जाकर मुसोलिनी से मिलकर आया, तब से संघ में ये एक प्रकार का डिक्टेटोरियल सिस्टम आया है। टॉप मैन सरसंघचालक इज ऑल पावरफुल, वो तय करते हैं, जो वो तय करते हैं वो सब पालन करते हैं। जरूर संघ में जो तय होता है उसका पालन होता है, पर वो केवल संगठनात्मक चीजों तक सीमित है। संघ का जो विचार है उसको आगे बढ़ाने के लिए सबसे पावरफुल व्यक्ति टॉप मैन नहीं है, लोएस्ट मैन है। वो जो सबसे नीचे रहता है वो तय करता है कि संघ का विचार किस प्रकार करने से ज्यादा स्प्रेड होता है, संघ का काम ज्यादा जिस प्रकार करने से आगे बढ़ता है वो तय कर लेता है, वो करके फिर काम शुरू करता है। इसलिए संघ कई मिथ्स पर चलता है। वन सच मिथ इज दिस एक साल का अनुवर्तित्व, इट्स अ मिथ। क्योंकि 2009 में हम सब लोग जो कुछ लोग संघ में जो कुछ युवा लोग थे, हम लोग एक बैठक में बड़ा आग्रह किए कि अब हमको निकर छोड़ना है। 2009 में मैं कह रहा हूं, यू नो संघ अपना गणवेश को कब बदला था, 2015 में। निकर टू पैंट में आने के लिए संघ को 6 साल लगा है। इसके दो कारण है। एक कारण यह है कि संघ निकर से पैंट में शिफ्ट होना है, ये कोई नागपुर में या दिल्ली में बैठने वाले व्यक्ति तय नहीं करता है। इसके लिए 1.5 साल तक टॉप से नीचे तक हमको बैठक लिए गए, सभी जिला में जाकर पूछा गया क्या निकर से पैंट में जा सकते हैं क्या। तो आप कह सकते हैं सारा तो प्रक्रिया 6 महीना 1 साल में हो सकता है, नहीं हो पाया क्योंकि कुछ बुजुर्ग स्वयंसेवकों ने कहा कि देखो भाई हम तो अंग्रेजों के समय में संघ में आए, तो अंग्रेजों का जो पंटलून है इसके विरोध में हम संघ में आए। अब इतने साल बाद आप फिर अंग्रेजों का पंटलून पहनने को हमको कह रहे हो, तो संघ ने कहा कि ठीक है आपको अच्छा नहीं लग रहा है तो नहीं करेंगे। बट दूसरा कारण यह है, संघ के निकर में नहीं है या संघ इसके पैंट में नहीं है, इसके गणवेश में नहीं है। तो संघ का जो विकास क्रम है उसको इसलिए इस रूप से ही समझना होगा कि संघ को चलाते कौन है, स्वयंसेवक चलाते हैं। इसको जो लोएस्ट लेवल मेंबर होता है वो चलाते हैं। पर आप पूछ सकते हैं पर आप सब क्या करते हो, प्रचारक है, सरसंघ चालक है, सरकार है, ये संभालते हैं, इसको संभालने वाले। बट संघ को वो लोएस्ट लेवल पे व्यक्ति जो है वो चलाते रहता है।
उसका एक जो डायमेंशन था वो सेवा और एक समरसता का पक्ष जो इस किताब में बद्रीनारायण जी ने विस्तृत चर्चा किया। ये संघ ने बहुत विचार करके इस दिशा में स्वयंसेवकों को कहा कि आप चाहिए जरूर करिए काम, पर इसमें मैं फिर से कहता हूं विद ऑल ड्यू रेस्पेक्ट टू बद्रीनारायण जी, संघ का कोई स्ट्रेटजी नहीं है। इस किताब में कुछ जगह शब्द प्रयोग हुआ अप्रोप्रिएशन। अप्रोप्रिएशन का अर्थ होता है कि संघ किसी चीज को अपनाने का प्रयास किया है, वो इनका नहीं था पर लेने का प्रयास किया है, वो अर्ध असामान्य अर्थ में होता है। बद्री जी उस अर्थ से उसका प्रयोग नहीं किया, बट हेडिंग साइड हेडिंग्स में मैंने नोटिस किया अप्रोप्रिएशन शब्द। संघ किसी चीज का अप्रोप्रिएट करने का विचार ही नहीं रखता, क्योंकि संघ यह सोचता है कि इस देश में इस समाज के अंदर जो कुछ भी अच्छा हो रहा है वो सब होना चाहिए, कुछ हम करेंगे कुछ और लोग करेंगे। उदाहरण के लिए इस किताब में अंबेडकर की चर्चा है। अंबेडकर को संघ ने कोई राजनीतिक स्ट्रैटेजी के तहत अपनाया नहीं है। वैसे तो संघ के साथ अंबेडकर जी का व्यक्तिगत संबंध बहुत पुराना है, पुराना रहा था। वो तो चलो संघ के शिविर में भी गए थे जब डॉक्टर जी थे, वो एक अलग पक्ष है, पर डॉक्टर जी के देहांत के बाद भी, आजादी के बाद भी, डॉक्टर अंबेडकर संघ के दिल्ली के तत्कालीन नेतृत्व के साथ संबंध में रहे। गांधी अच्छा के संदर्भ में जो कुछ नेहरू जी का विचार चल रहा था उनका उनके विषय में संघ के कुछ लोगों से अंबेडकर जी की चर्चा भी होती थी। ये बात सही है कि अंबेडकर हिंदू समाज के अंदर की कुरीतियों के विषय में स्पष्ट अपना मत रखा, स्पष्ट अपना विरोध रखा, पर ध्यान रखिए कि अंबेडकर पहले नहीं थे वो काम करने वाले, और अंबेडकर आखिरी भी नहीं रहे। उसके बाद भी हिंदू समाज के अंदर की कुरीतियों के विरोध में आवाज उठाने वाले लोग थे, आज भी है, संघ भी उसमें है। इस समाज में कुरीतियां है उनको दूर करना, इसलिए संघ का काम चल रहा है। इसलिए उस दिशा में जो जो भी प्रयास कर रहे हैं उन सभी प्रयास को संघ अपने अपनी ओर से सम्मान से देखता है। जितने प्रयासों को संघ सम्मान से देखता है उन सबके प्रति अपना सम्मान संघ व्यक्त करता है अपने मॉर्निंग प्रेयर से। संघ का एक मॉर्निंग प्रेयर है, प्रातः स्मरण नाम बोलते हैं, और अंबेडकर जी का नाम प्रातः स्मरण में बहुत पहले आ गया। उनके स्वर्गवास के बाद बहुत कम समय में ही उनका नाम संघ के प्रातः स्मरण में आ गया। आज भी रोज सुबह जिसको अंबेडकर जी का सामाजिक समरसता का कार्य से कोई संबंध ही नहीं है, संघ का एक भारत विकास परिषद है, कोई ऐसा दूसरा संगठन है उसमें का, वो भी उनका रोज प्रेयर में उनका नाम लेता है, क्योंकि अंबेडकर हमारे लिए कोई स्ट्रेटजिक यू नो विक्ट्री नहीं है कि उनको अप्रोप्रिएट। संघ इस प्रकार सोचकर चलने वाला संगठन है। तो इस किताब में जो बद्री जी ने जो विषय सामने रखा है वह संघ का इस समय जो दो बड़े डायमेंशंस पर काम हुआ है, हो रहा है, उसका जिक्र है। सामाजिक समरसता एक बहुत बड़ा पक्ष है। संघ, मैंने जैसा कहा, एक जब संगठन नहीं है ये बात कहा तो इसके कारण है। एक इस बीच में आप लोग, आप में से कुछ लोग देखे होंगे प्यू रिसर्च फाउंडेशन का एक इंडिया के बारे में रिलीजियंस पर स्टडी प्रकाशित हुआ। उसमें उस स्टडी में उन्होंने ये कहा कि 90% इंडियंस रिलीजियस है। प्यू वालों को अभी समझ में आया है, बट स्वामी विवेकानंद तो आज से 120 साल पहले उन्होंने कहा कि धर्म प्राण भारत है, रिलीजन इज द सोल ऑफ दिस कंट्री। तो उस सर्वे में उन्होंने ये बात रखी कि भाई यहाँ का हिंदू हो मुसलमान हो सब रिलीजियस होते हैं। संघ जब हिंदू शब्द का प्रयोग किया था इसको एक सोशियो कल्चरल कॉन्टेक्स्ट में प्रयोग किया था, समाज के कॉन्टेक्स्ट में भी प्रयोग नहीं किया था, क्योंकि हिंदू समाज का नाम जो जिक्र हम करते हैं करते समय संघ का दिमाग इतना ही चलता है कि जो जो व्यक्ति हिंदू सांस्कृतिक और सभ्यता मूलक उस परिवेश के अंदर आता है वो सब हिंदू समाज है।
पर हिंदू समाज ऐसा नहीं सोचता है। हिंदू समाज अपने आप को जाति के नाम पर भी सोचता है, अपने आप को मजहब के नाम पर भी सोचता है। कई अपने आप को हिंदू कहते हैं कि इस रूप से कि वो जैन से अलग है, बौद्ध से अलग है, सिख से अलग है, ऐसा भी हिंदू अपने आप को कहते हैं। मुसलमान ईसाई से तो अलग है ही, ऐसा ही माना जाता है। बट संघ तो उस सामाजिक परिप्रेक्ष्य में भी हिंदू शब्द का प्रयोग नहीं किया। हिंदू शब्द का एक सांस्कृतिक परिभाषा के अंदर, जिसके तहत कुछ मूल्य जो इस देश के सनातन मूल्य है उसके आधार पर यहाँ का पैराडाइम खड़ा होना है, समाज खड़ा होना है, उस दृष्टि से संघ हिंदू शब्द का प्रयोग करना शुरू किया। आजादी के आंदोलन के समय इसका कोई बहुत बड़ा प्रॉब्लम नहीं था, क्योंकि उस समय मदन मोहन मालवीय से लेकर गांधी जी से लेकर सब लोग इसकी बात कर रहे थे, सावरकर इसकी बात कर रहे थे, स्वयं अंबेडकर कर रहे थे। अंबेडकर तो यही कह रहे थे कि भाई हिंदू समाज में सुधार आना है, सब कह रहे थे, तो संघ भी कह रहा था। पर आजादी के बाद इस शब्द को लेकर कई लोगों के मन में भ्रम इसलिए उत्पन्न हुआ क्योंकि संघ कोई समाज की बात कर रहा है, वो अग्रवर्ण समाज है, वो हिंदू है, इस प्रकार की धारणा बनी, जिसका जिक्र भी इस किताब में बद्री जी ने किया है। पर संघ सहज रूप से यह माना कि सांस्कृतिक दृष्टि से उच्च नीच का भाव भी यहाँ स्वीकार नहीं है, सांस्कृतिक दृष्टि से विभिन्न पंथ संप्रदाय है वो अलग नहीं है, उसी दृष्टि से संघ इस देश के मुसलमानों के प्रति भी देखता रहा है, इस देश के ईसाइयों के प्रति भी देखता रहा है। तो संघ जैसे जिस प्रकार संघ इस सोच को लेकर स्वयंसेवकों को प्रेरित किया, तो स्वयंसेवक जाके जो सेवा कार्य हो, समरसता कार्य हो, जिसका वर्णन इसमें है वो कर रहे थे, उसी प्रकार कुछ स्वयंसेवक जाके ईसाइयों में मुसलमानों में भी काम कर रहे थे। हाँ, वो काम इतना प्रतीत हुआ क्या? अभी नहीं हुआ है। वो क्या आरएसएस है क्या? नहीं, आरएसएस तो सबका आरएसएस है और कोई भी काम आरएसएस नहीं है। हमारे दत्तोपंत ठेंगड़े जी कहा करते थे, संघ कुछ नहीं करेगा, संघ शल नॉट डू एनीथिंग, बट ही यूज्ड टू आल्सो ऐड स्वयं सेवक कुछ नहीं छोड़ेगा। द आरएसएस ट्रेंड मेंबर शल नॉट लीव एनीथिंग अनअटेंडेड। तो कुछ लोगों को लगा कि जैसा हम कुछ अन्य समाजों में, अन्य भागों में रीच आउट किए हैं इस अच्छे विचार को फैलाने के लिए, यहां भी जाना है। तो उस प्रकार सभी समाज बांधवों के बीच में संघ जाता रहेगा। हाँ, इस प्रक्रिया में संघ के अंदर विकास हुआ है, जैसा बद्री जी ने कहा, जरूर ये इवोल्यूशनरी प्रोसेस रहा है। प्रारंभिक फोकस ज्यादातर जो हिंदू अपने आप को हिंदू कहता था उन तक सीमित रहा है, धीरे धीरे दायरा बढ़ा है। जो समाज जैसा थोड़ा हिंदू की इस परिभाषा से, यानी जो समाज के हिंदू की परिभाषा से दूर रहा उनके तक गया है, और अंत में जाकर और जो दूरी की सर्किल में जो लोग है, ईसाई है, मुसलमान है, उन तक भी संघ आज पहुंच गया है। तो एक स्वाभाविक रूप में पूरे समाज के अंदर व्यापक एक विचार को फैलाने का, एक संस्कार को निर्माण करने का एक काम संघ का चलता रहता है। दो सावधानियां मैं कहता हूं और समाप्त करता हूं। एक, जैसा मैंने कहा, ये कोई स्ट्रैटेजिक मूव नहीं है, एक सिंसियर संघ का विचार है कि सबके सबको साथ मिलाकर इस समाज को खड़ा करना है। हाँ, इसका एक कोई फायदा किसी को मिल सकता है, कोई राजनीतिक फायदा भाजपा को मिलता है, इस विचार को लेकर चलेंगे तो दूसरों को भी उसका फायदा मिल सकता है। कभी मैं एक बार सुना था, हमारे बाबूराव वैद्य जी स्पोक्स पर्सन थे, तो उनसे मीडिया वालों ने पूछा कि आप तो बीजेपी के साथ है, तो उन्होंने कहा कि हमारे स्वयंसेवक बीजेपी में काम करते इसलिए साथ है, एक विचार को समझ दोनों शेयर करते हैं, अन्यथा वो अलग है, हम अलग है। तो उन्होंने कहा कि नहीं, बट आपके प्रचारक जाके वहां काम करते हैं। तो बाबूराव जी फट से बोले, हाँ, क्योंकि वो मांगते हैं, दूसरे नहीं मांग रहे। तो अलग बात है कि दूसरे मांगेंगे तो देंगे क्या, उस समय सोचा जाएगा। बट संघ का इतना ही था कि संघ सोशियो पॉलिटिकल को एक डायमेंशन माना है, मार्ग नहीं माना है, याद रखना। इसलिए संघ का लक्ष्य देश में सरकार बनने से आसान हो गया। अगर देश में सरकार नहीं होती तो संघ का लक्ष्य बहुत दूर है, ऐसा संघ में कम से कम वो सोच नहीं है।
हाँ, संघ के लोग सरकार में जब बैठते हैं तो कई चीज अच्छा करते हैं, पर संघ अपने लक्ष्य को थ्रू सोशियो पॉलिटिकल नहीं रखा है। संघ सोशियो पॉलिटिकल को एक पक्ष माना है, एक डायमेंशन माना है। इसको भी सावधानी से हमको थोड़ा समझना चाहिए। इसी कॉन्टेक्स्ट में आखिरी बात है, जब डेमोक्रेसी का प्रश्न आता है तो मैंने कहा संघ तो ग्रास रूट डेमोक्रेसी वाला संगठन है। संघ में निकर भी बदलना है तो लोएस्ट लेवल में जाकर चर्चा करके वो हाँ कहेगा तो ही संघ में निकर बदलता है। तो संघ एक ग्रास रूट्स डेमोक्रेसी पर विश्वास करने वाला संगठन है। हाँ, ये कहते हुए संघ समाज से अपेक्षा करता है कि हमेशा इस देश का स्थापित जो संविधान का तंत्र है, जो लोकतंत्र, संविधान स्थापित लोकतंत्र, उसके प्रति श्रद्धा, उसके प्रति समर्पण रख के ही हर नागरिक को चलना है। तो संघ इसलिए हर पॉलिटिकल जो इस समय का फ्रेमवर्क है उसमें फिट हो जाएगा क्या संघ? अब जबरदस्ती करेंगे तो कर लेंगे। अब संघ के ऊपर बहुत दबाव था कि नहीं आप जरूर एक संविधान बना के संविधान के आधार पर चलो। तो संघ ने कहा ठीक है भाई, आप आग्रह करोगे, सिर पे बैठोगे तो बना देंगे। 1949 में संघ ने अपने संविधान बनाया। 49 के पहले संघ नहीं चल रहा था क्या? और जो लोग उस समय थे उनको पता है कि संविधान की प्रति की चर्चा बहुत ज्यादा किसी से हुई नहीं और किसी ने पूछा भी नहीं। तो संघ संविधान पर आधार पर चलता है, पर संविधान संघ के लिए है, संघ संविधान के लिए नहीं है। तो हर आज के पॉलिटिकल फ्रेमवर्क में संघ को फिट करने का प्रयास करना भी बहुत ज्यादा लाभदायक नहीं होगा, क्योंकि संघ ऐसा फिट नहीं होगा, क्योंकि संघ कोई पॉलिटिकल है ही नहीं। संघ सोशियो पॉलिटिकल एक इंसिडेंटल है, संघ सोशियो सिविलाइजेशनल कल्चरल एक रियलिटी है। और इस रियलिटी का एक पक्ष जो व्यापक समाज के सामने का पक्ष है, उसको बद्री जी ने इस किताब में अपने स्वयं के अध्ययन और स्वयं के अनुभव से उजागर किया है। मैंने अरे स्वदेशी ने जैसे कहा 200 पन्ने का किताब है, तो मैं 2-3 सिटिंग्स में पढ़ लिया। मतलब उसमें रीडेबिलिटी है, क्योंकि वो केवल थ्योरी नहीं बोल रहे थे, वो कोई फिलॉसफी पर चर्चा नहीं कर रहे थे, वो प्रत्यक्ष फील्ड वर्क के आधार पर, उनका जो अध्ययन है उसके आधार पर वो बोल रहे थे। इसलिए एब्सोल्यूट रीडेबिलिटी है, इट्स अ डिलाइटफुल रीड। आई डेफिनेटली अर्ज ईच एंड एवरी वन ऑफ यू टू प्लीज रीड दिस बुक टू अंडरस्टैंड दैट वन टिप ऑफ द आइसबर्ग ऑफ आरएसएस हमेशा वहीं से शुरू होता है। तो संघ के जो स्वयंसेवक अनेक अच्छे अच्छे काम कर रहे हैं, उसका एक बड़ा आयाम इस किताब के माध्यम से बद्री जी ने देश के सामने लाया, उसके लिए मैं बद्री जी को हृदय से बहुत आभार व्यक्त करता हूँ। उनका किताब सेकंड प्रिंट भी चला गया, वो स्वदेशी कह रहे थे, तो बहुत बहुत बधाई भी देता हूँ और भी प्रिंट्स हो, क्योंकि ये संघ के बारे में एक अच्छा चित्र समाज के सामने रखने वाला किताब है। तो हमारा भी थोड़ा स्वार्थ है ये बहुत ज्यादा बिके या बहुत ज्यादा इसका विस्तार से ये हो। ये भी आपके आपको इसके लिए भी साधुवाद देता हूँ। अंत में एक ही बात कहकर समाप्त करता हूँ। संघ में हम कहते हैं स्वयंसेवकों को कि भाई आप संघ से प्रेरित होना, संघ के विचार को थोड़ा समझे होना, तो 10 दिशाओं में जाओ। जो अभी तक अनरीच्ड सेक्शंस है वहां भी जाओ। बाला साहब कहते थे कि 100 दिशाओं में जाना चाहिए, आसमान छूना चाहिए स्वयंसेवक। बस एक ही शर्त है, दक्ष बोलने पर थोड़ा दोनों पर शाखा में रहना चाहिए। जब स्वदेशी ऐसा कोई बैठक बुलाते हैं तो उसमें आना चाहिए। वो गए तो वही चले गए, कुछ लोग चले गए तो चले गए, जाके वहां डीआर गोयल बन गए, कुछ और बन गए वहां जाके, ऐसा नहीं बनना। रूट से जुड़ा रहना, पर अपने प्रयास से सब दिशाओं में जाना। ऐसे जो स्वयंसेवक काम करते हैं उन्हीं की प्रतिभा से समाज में एक नया पैराडाइम खड़ा करने का प्रयास संघ कर रहा है। मैं स्वदेशी को इस अवसर मुझे देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं, और एक बार बद्रीनारायण जी को अपने किताब के लिए साधुवाद और बधाई देता हूं। नमस्कार।